Hello guys, what's up? It's me Shubham के रिटर्न विद दिस न्यू अनदर वीडियो। ओके सो गाइस, मैंने मेरे इंट्रो में चेंज कर रहा है कॉज डूड वो इंट्रो एक पुराना इंट्रो हो गया था एंड मेरे दोस्त लोग भी, मेरे सब्सक्राइबर्स लोग भी मेरे को बोले कि कॉज तू तेरा एक अलग इंट्रो बना एंड वो इंट्रो एक थोड़ा बहुत मैच कर रहा था डानिजल के इंट्रो से। सो दैट्स वाई मेरे इंट्रो में चेंज कर लिया है एंड गाइस आज से मेरा यही इंट्रो रहेगा। सो वही ओके सो गाइस, आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है हमारे हेयर्स के अंदर अच्छा खासा वॉल्यूम कैसे ऐड करें कैसे नहीं, एंड वो भी विदाउट यूजिंग हेयर ड्रायर एंड विदाउट यूजिंग हेयर वैक्स। सो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग इस चैनल पे नए हो तो गाइस फटाफट प्लीज़ सब्सक्राइब करो, साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट करो। एंड गाइस अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टा पे भी फॉलो नहीं किया रहेगा ना तो जाओ जाके फटाफट फॉलो करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है एंड आप लोगों को इधर यूज़र ने मेरा शो कर रहा होगा। सो वही बढ़ते हैं वीडियो पे। ओके सो गाइस, आप लोग डेली यूजेस के लिए हेयर वैक्स एंड हेयर ड्रायर बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर सकते कॉज डूड वो हमें लॉन्ग टर्म में हार्म करेगा इसलिए। एंड गाइस आज की इस वीडियो में आपको जो मैं ट्रिक बता रहा हूँ वो बहुत ही ईजी है, मैं खुद ये ट्रिक यूज़ करता हूँ वीक में। सो गाइस आप लोग भी ये ट्रिक वेरी इजीली यूज़ कर सकते हो। एंड गाइस इन केस अगर आपने शैम्पू एंड कंडीशनर से आपके हेयर वॉश किए होगे तो ये ट्रिक आपके ऊपर अप्लाई बिल्कुल भी नहीं होगा कॉज डूड आपके हेयर बहुत ही स्मूथ एंड बहुत ही सिल्की हो जाएगा, इसलिए ये ट्रिक आपके हेयर्स के ऊपर अप्लाई नहीं होगा। सो ध्यान रहे आपको शैम्पू एंड कंडीशनर अवॉइड करना है, साथ ही साथ आपको हेयर वैक्स एंड हेयर ड्रायर बिल्कुल भी अवॉइड कर देना है। सो वही ओके सो गाइस, आपको फर्स्ट थिंग क्या करना होगा, आपको एक नॉर्मल वाटर से आपके हेयर वॉश करना है बिल्कुल इस तरह। एंड गाइस आपको याद रहे कि शैम्पू एंड कंडीशनर बिल्कुल भी अवॉइड करना है डूड, आपको सिर्फ एक नॉर्मल वाटर से हेयर वॉश करना है। एंड डूड सेकेंड थिंग, आपको एक कॉटन क्लॉथ लेना है, टॉवेल बिल्कुल भी अवॉइड करना है, ठीक है, सिर्फ कॉटन क्लॉथ एंड आपको हल्का हल्का ऊपर से ड्राई करना है, हल्का हल्का, ठीक है, ज़्यादा नहीं, सिर्फ हल्का हल्का ड्राई करना है, ज़्यादा नहीं। सो गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हो मेरे हेयर्स बिल्कुल भी ड्राई हो चुके हैं। सो गाइस अभी आपको क्या करना है, एक कोम लेना है, ठीक है, एंड कोम लेने के बाद आप जिस साइड आपके हेयर सेट करते हो उसके अपोजिट आपको सेट करना है। जैसे कि मान लो अभी मैं इस साइड में मेरे बाल सेट करता हूँ तो मैं क्या करूँगा, मेरे अपोजिट साइड सेट करूँगा, ठीक है, मेरे अपोजिट साइड मेरे सारे हेयर सेट करूँगा। गाइस इससे क्या होगा, आपको ज़्यादा वॉल्यूम मिलेगा। अब आपको 30 जो यूज़ करना है वो है मेंस हेयर बैंड, ठीक है, ये आपको कोई भी कॉस्मेटिक शॉप में आपको मिल जाएगा 10-20 रुपीज़ में, ठीक है। उसको ऐसे करके पीछे से आपको लगा देना है, ठीक है, ज़्यादा पीछे मत लेना, थोड़ा ही लेने का है, ठीक है, तो इतना पीछे ले लेना है, ठीक है, इतना ही लगाना है एंड इसे 15 to 20 मिनट ऐसा ही रखना है। ओके सो गाइस अभी 50 मिनट हो चुके हैं तो अभी हमें इसे निकालना चाहिए एंड आपको निकालते समय याद रहे आपको पीछे से निकालना है। तो मैं पीछे से निकालूंगा, इसे होल्ड डाउन। तो अभी हम इसे हल्का सा कोम से सेट करेंगे। ओके सो गाइस अभी आप लोग देख सकते हो कितना अच्छा वॉल्यूम आया है एंड अभी सो गाइस अभी 4th टिप हमारी ये होगी, हमको एक सीरम लेना है। सीरम नहीं होगा तो ऑयल भी चलेगा, ऑयल बेस्ट होगा और ऑयल से हमको होल्ड भी मिलेगा। मैं सीरम इसलिए यूज़ कर रहा हूँ बिकॉज डूड हमें शाइन मिलेगी अपने हेयर्स के अंदर, इसलिए मैं सीरम यूज़ कर रहा हूँ। सो हमें इस सीरम के 2-3 ड्रॉप लेने हैं, ज़्यादा नहीं, एंड इसको हल्का हल्का से ऊपर से लगाना है, ऊपर से लगाना है हल्का हल्का इसे करके। सो गाइस अब इसके बाद आप लोग क्लोज शॉट एंजॉय कीजिए ब्रो। ओके सो गाइस आप लोगों को ये शॉर्ट एंड स्वीट वीडियो कैसे लगी कैसे नहीं कमेंट करके ज़रूर बताना। And guys, I hope you guys enjoy this video. Make sure to subscribe my channel and don't forget to like, comment, share to this video. Yes, that's sexy, bro. Subscribe, bro. Subscribe.